सुरमा वाले के जानवर वैसे सबसे ज़्यादा मशहूर जानवर होते हैं। माशाल्लाह मशहूर होते हैं हर साल। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, शुक्र अल्लाह ठाक का, हैं। शुक्र अल्लाह का सर। जी ये बताएं जानवरों के रेट क्या हैं? जी आप पूछें कौन से वाला पूछना है। आए ज़रा आगे लेके चलें, हमें दिखाएं आएँ सबसे सर। अच्छा जानवर आपके पास। जी देखें सर, ये सारे खड़े हुए हैं। ये बताएं ये कौन सी नस्ल है ये वाली? ये देसी है सर। देसी है। सुरमा वाले के जानवर वैसे सबसे ज़्यादा मशहूर जानवर होते हैं। माशाल्लाह मशहूर होते हैं हर साल। अच्छा ये खुद पालते हैं या सीज़न में लेते हैं और लेने के बाद उस टाइम सेल आउट कर देते हैं? नहीं, हम खुद पालते हैं। खुद पालते हैं। खुद पालते हैं। ठीक हो गया, क्या रेट है इसके? इसके सर 12 लाख। 12 लाख रुपये? जी कितने सर। मन का होगा ये दाम? ये तकरीबन 9 से 10 मन 9 से 10 का होगा। आगे चलें ज़रा, आगे वाले भी देखते हैं। इंशाल्लाह देखते हैं सर। मुनफरिद इसकी नस्ल कौन सी है? ये शायद गुलाबी इसकी नस्ल कौन सी है? ये भी देसी है सर, है गुलाबी में, मतलब जैसे होंठ गुलाबी होते हैं। इसकी क्या प्राइस है? इसकी 15 लाख सर। 15 लाख रुपये। जी सर। अच्छा जी यहाँ आ जाए ज़रा सा, हमें ये बताएं कि इसको क्या खिलाते हैं, किस तरह संभालते हैं? ये सर वैसे हमारे यहाँ हम जो भी खुराक इनको खिलाते हैं वैसे प्रोड्यूस हम खुद करते हैं उनको, और ख़ुद ही उनको बना के इधर खिलाते हैं। देसी गंदम खिलाते हैं, चोकर, छिलका, अट्टी, चना हम खुद मंगवाते हैं। और वैसे कुछ ऐसी ग़िज़ाएँ होती हैं जो इम्पोर्टेड होती हैं, वो बाहर से कुछ दूध, मिल्क वगैरह वो भी हम मंगवाते हैं, घी, मक्खन वगैरह। तो कुछ भी हो, मतलब हम ज़्यादातर अपना देसी खुद बना के खुद खिलाते हैं। अच्छा हमने बड़ा सुना है कि उनको देसी घी, देसी मक्खन, बादाम, पिस्ते और इस तरह की चीज़ें भी खिलाते हैं, क्या ये सच है? जी बिल्कुल, हम खुद खिलाते हैं इनको। अच्छा ये इनमें से भी कोई बादाम पिस्ते खाती है? और माशाल्लाह खाते हैं, सारे खाते हैं। हमें कौन सी वाली जो है बादाम पिस्ते खाती है और कितना खाती है? नहीं माशाल्लाह सारे खाते हैं। हम किसी के साथ वो नहीं करते कि हाँ भैया इनको देना चाहिए, इनको नहीं, हम किसी के साथ वो नहीं रखते। अच्छा ये बड़ी छोटी सी नस्ल के हैं। जी जी। ये इसका क्या है? बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह ये। इसकी क्या प्राइस है? इसके सर 10 लाख। ये आपने खुद ने पाली भी है? खुद पाली हुई है सर। ओके। अच्छा एक जानवर को मतलब पालने में और कितना टाइम लगता है, कितने अरसे में वो तैयार हो जाती है? वैसे तो हम सर जानवर को बड़े शौक़ से पालते हैं, हम तो 4-4, 5-5 साल भी पालते हैं। तो आप कितने अरसे से यहाँ काम कर रहे हैं? तकरीबन 6 साल मुझे होने वाले हैं। ओके। तो आपको तो जानवर से काफ़ी ज़्यादा वो होगा, ज़रूर, इन्फॉर्मेशन भी होगी इसकी। बिल्कुल इंशाल्लाह। तो आप लोगों के पास कितने जानवर हैं यहाँ पर? इस वक्त हमारे पास वैसे हमारे तो 2 फार्म हैं यहाँ पे, जो हमारे पास जानवर हैं 90 से ऊपर हैं। 90 से ऊपर है। अच्छा अक्सर ये भी अमूमन सुना जाता है कि जो कैटल फार्म होते हैं इनके जानवर पहले से सेल आउट हो जाते हैं, तो क्या ऐसा है कि पहले से सेल आउट हुए हैं? हमारे यहाँ सेल आउट वैसे हो गए हैं, कुछ होने वाले भी हैं, क्योंकि हमारा इतना मतलब ट्रेंड है, नाम है कि वो लोग खुद आके यहाँ पे वो पहले ही बुक करा लेते हैं, तो हो जाते हैं। अच्छा इस तरह ब्लैक वाले का तो बताएंगे माशाल्लाह से, इसकी क्या प्राइस है? इसकी 18 लाख सर। 18 लाख जी रुपये। सर। हमें ये भी बताएंगे आपके पास सबसे ज़्यादा महंगे से महंगा कितने वाला जानवर है? इनमें से जो सबसे महंगा है वो हमारे वो उधर फ्रंट पे खड़ा हुआ है जानवर, वो 35 लाख का है सर। 35 लाख रुपये का। और सबसे कम वाला? सबसे कम वाला यहाँ आपको 7-8 तक। वो कहाँ है? हमें 7-8 लाख वाला जानवर दिखाएं। 7-8 लाख वाला वो पहले मैं आप नहीं है। अच्छा ये अंदर वाले जो हैं इसको जरा एक नज़र देखें। इंशाल्लाह देखें सर। जी जो उस तरफ है वहाँ के अलावा नहीं है कि जगह? वहाँ सर वो नेक्स्ट ईयर के हैं। अच्छा वो अगले साल वो भी अभी से आप खरीद लेते हैं? वो हमारा प्रोड्यूसिंग सिस्टम ऐसा होता है कि सर जो मतलब जितना सेल हो गए तो आने वाले साल के लिए हम उनके मतलब सिलेक्शन करके रखते हैं। ओके। अच्छा इसको भी क्या वो खिलाया जाता है, बादाम, पिस्ते, देसी मक्खन? बिल्कुल खिलाया जाता है सर। कैसे खाती है? ये ऐसी बस इनके सामने रख दो ये खा लेते हैं? नहीं बस वो हमारे लड़के होते हैं ना, हम उनको तैयार करते हैं, वो बस हाथ में लेके इनको खिलाते हैं तो खा लेते हैं। ओके। अच्छा अगर हम घर लेके जाएं तो घर पे जाके हम भी इनको यही चीज़ें खिलाएं? वो तो सर जाहिर सी बात है, हम जिनको देते हैं हम अपना लड़का साथ ही भेजते हैं ताकि जो वो उनको खिलाता पिलाता रहे। जब वो ज़िबा हो जाए, अल्लाह के नाम पे कुर्बानी हो जाए, तो उसके बाद ही हमारा लड़का वापस आता है। तो हर जानवर के साथ आपका लड़का साथ जाएगा? हम सर्विस देते हैं वो इसकी जब। क्या प्राइस है? इसकी 40 लाख सर। ये 40 लाख रुपए का है? जी सर। इसमें डिस्काउंट है कोई? नहीं ये सेल हो गया है। अच्छा ये सेल हो चुका है? ये हो चुका है, खरीद चुके हैं, यही कराची के लोग खरीद चुके हैं? इधर ही हो चुका चले है। आए आगे चलते हैं। तो काफ़ी रश नज़र आ रहा है यहाँ पर, अभी से लोग आना शुरू हो गए। ये भी माशाल्लाह बड़ी क्यूट सी है। बिल्कुल सर। ये कितने दांत का है? ये 6 होगा। अच्छा ज़रा हमें अभी 35 लाख वाला जानवर दिखाएं। वो फ्रंट पे खड़ा हुआ है सर। ये वाला माशाल्लाह 25 लाख। 25 लाख रुपए का? जी। बहुत ज़्यादा डिमांड नहीं कर रहे आप? नहीं सर, हमारी प्राइस फिक्स होती है। इसमें कोई कितना, इसका मुंह बड़ा छोटा सा है, कौन सी नस्ल है ये? ये देसी है, मुंह इसका छोटा है, यही तो इसकी खूबसूरती है सर। ओके। तो इसका गोश्त कितना होगा इसके अंदर?
ये तकरीबन इसका वज़न 27 से 28 मन होगा। अच्छा, ये दोनों शायद जोड़े हैं। जोड़ा में भी दे सकते हैं, अलग अलग भी दे सकते हैं। जोड़ा कितने का है और अलग अलग कितने का है? जोड़ा 55 का है, अपना 55 का है, अलग अलग ये 20 का है, वो 35 का। ओके। और इन दोनों में कितना गोश्त होगा? ये तो क्या कॉन्सेप्ट बनाया हुआ है कि गोश्त को देखकर लोग जो है ना वो जानवर को बड़ा वो करते हैं? गोश्त के हिसाब से ऐसा भी कम हो तो तकरीबन दोनों का गोश्त अगर ज़िंदा वज़न पूछे तो तकरीबन ये तो दोनों 50 से ऊपर हैं। अच्छा, तो ये उस तरफ वाले सारे जो हैं ये वो हैं, वो उस तरफ वो सामने सारे लगे हैं? वो नेक्स्ट ईयर के हैं सर। नेक्स्ट ईयर की। अच्छा, अभी तरह हमें वो वाला जानवर दिखाएं फिर हम। ये वाला है सर। ये वाला है, इसकी क्या प्राइस है? इसकी 35 लाख सर। 35 लाख। तो कोई डिस्काउंट? डिस्काउंट वैसे हमारे यहाँ बार्गेनिंग होती नहीं है, फिक्स प्राइस होती है। फिक्स प्राइस। ये तो नहीं सेल आउट हुआ हुआ? नहीं सर, ये सेल होने वाला है। ओके। और इसमें क्या खासियत है, कितना चारा खा जाता है दिन में? हमारे इसकी डिमांड आपने 35 लाख रुपये रखी हुई है। खूबसूरत भी है, खिलाते पिलाते हैं, इतना प्यार से पाला है, लोग देखने वाले भी आते हैं, माशाल्लाह चीज़ भी है। चले माशाल्लाह, ज़बरदस्त। उम्मीद है कि आपके पूरे जानवर ये बिकें इंशाल्लाह ये जी है शोभा माला।